अशी अरे क्या कर रहे हो आप? क्या हुआ? क्या बदतमीजी है यार? अशी है रे तेनू हाँ आ की होंदा है क्या रहे हो? अशी समझ नहीं आ रहा आपको? आप काम नहीं किया ये कहाँ से आए? घर से घर से तो हर बंदा ही आता है। कहाँ से कौन सी कंपनी से? company. What is going on, soldiers? It's a boy FD back with a new video. Today I am in Namana Mall, Molltown Link Road, and before we start the video, I would like to thank IQ Option for sponsoring this video. IQ Option एक ऐसी वेबसाइट है जहाँ पर आप 10 से $15 डिपॉजिट करने के बाद ट्रेडिंग स्टार्ट कर सकते हो और लाखों रुपए कमा सकते हो। तो अगर आप भी लाखों रुपए कमाना चाहते हो, नीचे डिस्क्रिप्शन में उनकी वेबसाइट का लिंक है, जाएं चेक करें और रजिस्टर करें। और अगर आज ही आप रजिस्टर करते हैं तो 100% बोनस है। तो चलते हैं फिर वीडियो की तरफ, मिलता हूं वीडियो के बाद। ओहो अशी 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 अरे क्या कर रहे हो आप? क्या हुआ? क्या बदतमीजी है यार? मैंने तो कुछ भी नहीं किया। ये क्या? ये क्या? ये लगता है मॉल में बर्फ पड़ने वाली है, बल्कि पड़ गई है। ये देखो यार पागल समझा हुआ है? ये क्या है? ओह नो। गुस्सा नहीं मजाक करते हैं यार। अशी यार वो नज़ला हुआ है, जुकाम हुआ है ना। देख करो ना यार। अशी समझ नहीं आ रहा आपको? क्या हुआ? अशी यार ओवरफ्लो हो गई नाक में। अशी आप कब कर रहे हो? हाँ आप कर रहे हो? क्या आप काम नहीं किया ये क्या आप एटिकेट्स नहीं है यार वो जुकाम हुआ या है। इस क्या तरह तो ना करो। जुकाम हुआ है? एटिकेट्स होने चाहिए बंदे के अंदर। जुकाम हुआ यार, आपके ऊपर नोज़ी गिर गई, क्या हो गया? पहले इस तरह नहीं करना, ठीक है ना? एटिकेट्स होने चाहिए। अच्छा गुस्सा तो ना, इधर बात तो सुनना, गुस्सा ना करो यार। यार आप तंग कर रहे हो। नहीं। एटिकेट्स होने चाहिए। अच्छा अशी क्या मसला आपको? क्या हुआ? क्या होता है मेरे पीछे का? और यार वो नज़ला जुकाम हुआ है क्या कर रहे हो? यार, वो जुकाम हुआ है, वो नज़ला निकल रहा था। ये नहीं कर रहा है। मैंने बदतमीजी नहीं की, वो एकदम आपके ऊपर गिर गया थी। नोज़ी मेरी क्या ये? नोज़ी है, मैंने छींक मारी थी ना तो नोज़ी निकल आई। क्या कर रहे हो? यार, दिमाग ठीक है? ओए आज वाइट नोज़ी आई है मेरी। दिमाग ठीक है? ये क्या हरकत है? यार मेरी नोज़ी का कलर चेंज होता है। मैंने जुकाम हुआ है, कर क्या रहे हो? जुकाम हुआ है, छींक मारी आपके ऊपर गिर कर गया। क्या रहे हो? यार जुकाम हो, मैं बता ये रहा हरकत होती है यार करने वाली। हूँ। सॉरी यार, जान के थोड़ी गया, वो गिर गया आपके ऊपर, मैं क्या करूँ? आइंदा से ये हरकत ना हो। तुम लोगों ने मजाक समझा हुआ हर चीज को। नहीं मजाक थोड़ी यार, छींक आ गई थी यार मेरी। मजाक वाला क्या? आगे से मैं तुम्हें थप्पड़ मार दूं फिर? थप्पड़ बताओ। नहीं यार, मजाक तो नहीं था यार। मजाक यार। देखो क्या? मैंने एक मिनट ऐसे खड़े हो, मैंने छींक मारी, मैं फिर से करके दिखाता हूँ। मैंने छींक मारी ऐसे करके और नोज़ी में से निकल आया। अब वो आ नहीं रहा। बाल तुम्हारे आ गए, निकल कैसे आया? नहीं नाक तो ये देखो नजर आ रही नाक। बहरहाल आइंदा से ना हो ये। अच्छा सॉरी। सॉरी यार, वो जुकाम हुआ क्या है तेनू? है। क्या है तेनू? हाँ आ की होंदा है? नहीं बस जुकाम हुआ है। यात्रा रख के रुमाल लेगा तेरे को? नहीं वो अच्छा किया याद करा क्या दिया, की कर रहे हैं? गंदा हो गया था ना। तेनू अक्ल नहीं है जरा भी? क्या हुआ? पता तेरी तरह बदतमीजी कर रहे हैं, पता तेनू? आपको अपना नहीं पता? मैनू अपना सारा पता, तेनू मैं जानदा नहीं मैनू है?
नहीं मैं पहली दफा अभी मिला हुआ अदर तुम दसा यार जुकाम तुम्हें हुआ अदर था दसा मैं क्या हो गया यार क्या हो गया है बदतमीजी करी दी यार कुछ तो यार बंदा की कुछ है सेंटा हूँ यार सेंटा होएगा अपने घर होएगा तो समझ लगी तेनू अच्छा सॉरी सॉरी की होंदा मार रख तो अपने कोल सॉरी मतलब इतनी बड़ी दाढ़ी रखी वो नाक में चुभती दाढ़ी है अपने वास्ते रखी मेरे वास्ते रखी यार वो नाक में चुभती है ना तो फिर चुभती है। छींक आया था फिर वो नजला बाहर आया था तुम प्यार इस बात समझ ला रही है यार क्या है अब क्या बात क्या हुआ ये क्या आप क्या कर रहे हैं यार वो मैं छींक मारता ना बर्फ आ जाती है बाहर सेंटा हूँ ना मैं नहीं भाईजान ये पागल हैं आप नहीं तो फिर ये क्यों कर रहे हैं ये मैं बता तो रहा हूँ मैं सेंटा हूँ ना तो मॉल में लगता है बर्फ पड़ने वाली है बल्कि पड़ ही गई है देखो भाईजान आप तमीज से थोड़ा सा क्या हो गया आपको अच्छा। फर्स्ट टाइम आए हैं नहीं नहीं तो फिर क्यों कर रहे हैं ऐसे अच्छा चले सॉरी मारना कीजिएगा बाज आ जाए भाईजान क्या है तमीज नहीं है आपको क्या हुआ ये चेक कर रहे हैं मॉल में आपको यार तमीज होती है यार मॉल में छींक नहीं आ सकती छींक नहीं आ सकती तो ये क्या है हाथ में ये तो नोजी यार वाइट कलर की नोजी आई है आज हाँ मेरी नोजी का कलर चेंज होता रहता है बड़ी बात है यार यार भाई ये क्या बदतमीजी है यार हाँ? जीभ नजला हुआ है आपको सारा आप मेरे ऊपर फेंक के जा रहे हैं मैं जरा जितनी बड़ी मेरी दाढ़ी उतनी बड़ी मेरा यार, आप नजला साफ निकलता करी जा रहे हैं आपकी दाढ़ी से नजले का क्या तल्लुक है आप मेरे कपड़ों के साथ साफ दाढ़ी करी मेरी जा रहे नाक में लगती है फिर नजले की तरह नजला भी ऐसे बड़ा सा बाहर आता है हैं। यार भाई ये बड़ी क्या दाढ़ी, आप- बड़ा नजला। ये अजीब हरकत कर रहे हैं आप अच्छा यार एक अब ये मिनट साफ कौन करेगा मैं पहले अपना साफ कर लूँ यार भाई आप मेरे कपड़ों के साथ फिर साफ वही करी जा रहे हैं तो आप वहाँ से कर लेना साफ जाके यार वहां से मैं क्यों कर लूंगा मैं धो लेना अजीब कर हरकत है यार आपकी अब आए कहाँ से हाँ कहाँ से आए घर से घर से तो हर बंदा ही आता है कहाँ से कौन सी कंपनी से कंपनी क्रेजी प्रैंक टीवी क्रेजी प्रैंक टीवी अच्छा एक मिनट गुस्सा ना करो यार मेरा ना यूट्यूब चैनल है उसके लिए फ़नी वीडियो शूट करते हैं प्रैंक वीडियो वो कैमरा मैं आपको गुस्सा ना करो यार बाकी आप चेक कर लेना यूट्यूब पे क्रेजी प्रैंक टीवी थैंक यू सो मच और सॉरी आपको डिस्टर्ब किया तमीज नहीं क्या तमीज नहीं सिखाई किसी ने यार वैसे मजाक करते आपको? हैं ये यार मजाक ही ये देखो अच्छा सॉरी ये बैड क्या कर रहे हो यार सॉरी यार क्या कर रहे हो सॉरी मजाक कर रहा था यार छोटा ये सा मजाक होता है? ये मजाक सारे कपड़े गंदे करते अच्छा मैं साफ करवा देता हूँ बाकी ना मैं एक फ़नी वीडियो हो शूट सेंटा बनना है बाहर चले जाओ नहीं मैं बाहर चले जाओ बाहर तो मैं चला जाऊँगा मैं एक फ़नी वीडियो शूट कर रहा मेरा यूट्यूब पे चैनल है वो कैमरा लगा हुआ वहाँ पर सॉरी बाकी मैं साफ करवा देता हूँ यार आप पागल तो नहीं हुए थे यार क्या नोदी लग गई थी यार नोजी लग गई थी आप टिश्यू से साफ करना आप मेरे कपड़ों से साफ कर रहे हो टिश्यू नहीं था यार क्यों नहीं था टिश्यू नहीं यार वो ऐसे छींक निकला ही आपके यार ऊपर। आप मेरे कपड़ों से ठीक करोगे कोई नहीं ये साफ हो जाएगा कैसे साफ हो जाएगा ये आप गंदे हो गए हैं, कैसे साफ करोगे आप मैं बताता हूँ ये देखो ऐसे करके ना यार आप भैया पागल हो और यार एक अच्छा एक मिनट गुस्सा नहीं करो गुस्सा ना करो यार बस जुकाम हुआ था यार वो गए। नजला यार गिर जुकाम गया हुआ तो आप घर पे बैठो ना जाके मेरी अपनी कंपनी क्रेजी प्रैंक टीवी बदतमीजी कर रहे हो नहीं बदतमीजी नहीं मैं प्रैंक कर रहा हूँ वो कैमरा वहाँ पर वो देखो से यार मजाक कर रहा हूँ थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग दिस वीडियो गाइस होप यू गाइस एंजॉय दिस वीडियो एंड इफ यू डू लाइक दिस वीडियो शेयर दिस वीडियो एंड कमेंट ऑन दिस वीडियो और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो क्या कर रहे हो यार सब्सक्राइब करो क्योंकि पाकिस्तान के मोस्ट एंटरटेनिंग यूट्यूब चैनल में से एक चैनल है सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन जरूर करना ताकि आपको मेरी फ्यूचर अपडेट्स मिलती रहे मेरे सोशल मीडिया लिंक्स नीचे डिस्क्रिप्शन में वहाँ पे आप मुझे ऐड कर लें अगर आप अपडेट जानना चाहते हैं कि मेरा नेक्स्ट प्रैंक वीडियो कब आ रहा है और फिर आई विल कैच यू गाइस इन द नेक्स्ट वीडियो